और मेरा अल्लाह कहता तुम मांगता नहीं है मुझसे, तुम मांग मैं खुश होता हूँ। तो अल्लाह से दोस्ती लगानी हो मांगना शुरू कर भिखारी की तरह। हम मांगते नहीं हैं, हमें दुआ का तरीका नहीं आता। अल्लाह को अपना दुखड़ा सुनाओ, अपना गम सुनाओ, अपनी तकलीफ़ें सुनाओ। या अल्लाह मेरे साथ ये हुआ, या अल्लाह मेरे साथ ये हुआ, अब मेरे साथ ये हो रहा है, तेरे तो सफ़ा कौन है, मैं किथे जाऊँ, करना मेरा काम कर, नहीं करना फिर भी कर। ये तरीका है अल्लाह से मांगने। ईमान की शर्त नहीं लगाई, इस्लाम की शर्त नहीं लगाई, नेक होने की शर्त नहीं लगाई। एक शर्त लगाई है, अम्मन युजीबुल मुत्तर्रा इज़ा दआहु। हिंदू, मुस्लिम, काफिर, मुशरिक, मोमिन मेरे आगे रो के मांग ले तो दे दूँ।